बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम झांजेब है और मुझे काफ़ी अरसे से लोअर बैक पेन जो है वो है। तो उसके लिए ऑर्थोपेडिक और मुख्तलिफ़ किस्म के ट्रीटमेंट्स वगैरह कराए हैं, लेकिन कोई ख़ास फ़र्क नहीं हो रहा था। तो कायरोप्रैक्टर डॉक्टर साहब का पता चला था यहाँ पे। तो हमारे 6 सेशन हुए हैं और मुझे ऑलरेडी काफ़ी सारा रिलीफ़ फ़ील हो रहा है। एंड आई एम होपिंग कि इंशाल्लाह ये जो एक्सरसाइजेज़ वगैरह बताई हैं इससे फर्दर जो है वो बेहतरी आएगी। सो आई वुड डेफिनेटली रेकमेंड कायरोप्रैक्टर CPT। तो दैट्स ऑल।